क्लिक कीजिए सब्सक्राइब बटन पे और बेल के आइकन पे प्रेस करने के बाद ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिले। अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम बात करेंगे स्नोर यानी खराटे। अगर आपको आते हैं, रात को सोए हुए बहुत सारे लोग आपसे तंग हैं, बहुत सारी मेडिसिन आपने इस्तेमाल की है लेकिन आपको कोई फ़ायदा नहीं हुआ, और जब भी आप कहीं भी जाते हैं आपको वहाँ पे सोने में मसला होता है क्योंकि लोग आपसे तंग होते हैं, तो मैं आपको एक सिंपल सा फार्मूला बताता हूँ। आपने ये हल्दी ले लेनी है, इसका एक आधा चम्मच आपने लेना है। आधा चम्मच लेने के बाद आपने ये पानी के अंदर, पानी का एक गिलास ले लेना है, उसके अंदर इसको डाल देना है, ठीक है। प्लस आपने शहद ले लेना है, हनी, इसका भी आधा चम्मच आपने इसके अंदर डाल देना है, ठीक है। उसके बाद आपने ये सौंफ है एक चुटकी, वो भी आपने इसके अंदर डाल देना है। जब ये मिक्स हो जाए, ये जो मिक्सचर बने, इसको आपने हिलाना है, हिला के ये रात को पी लेना है। 7 दिन तक आपने पीना है, आपके खराटे कंप्लीट खत्म हो जाएंगे। गुजारा हो नहीं सकता, किनारा हो नहीं सकता, गुजारा हो नहीं सकता, किनारा हो नहीं सकता, मगर अफसोस मैं फिर से कवारा हो नहीं सकता। मुझे रंडवा कहे दुनिया, मुझे मंजूर है, लेकिन मेरी बेगम को ये हरगिज गवारा हो नहीं सकता, मेरी बेगम को ये हरगिज गवारा हो नहीं सकता। सुनो पहले भी मैं एक बार सहरा बांध बैठा हूँ, सुनो पहले भी मैं एक बार सहरा बांध बैठा हूँ, तो फिर ये हादसा क्यों कर दोबारा हो। क्या याद रखे ढोला तुसा बड़ा पछताना है, तेरे शेर चो ये सटुर जाना है, याद रखे ढोला तुसा बड़ा पछताना है, जोगिया में दा कम कर दे, कोई है जी शे अज दम कर दे, ता जमाया